सो गाइज ये है हीरो होंडा स्प्लेंडर प्रो। तो यहाँ पर मैंने इसका इंजन किया है। तो जब भी मैं किसी भी बाइक का इंजन करता हूँ तो यहाँ पर ये गुरुद्वारा साहिब जी है कपाल मोचन में, तो मैं इधर से जो हूँ एक राउंड लेके आता हूँ। ये तकरीबन हमारे दुकान से 3 किलोमीटर दूर है। तो मैं जब भी किसी बाइक का इंजन करता हूँ तो मैं गुरुद्वारा साहिब का एक राउंड लेके आता हूँ और यहाँ पर मत्था टेक के जाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका इंजन किया है, आप इसकी साउंड सुन सकते हैं। बाइक बिल्कुल स्टार्ट है, यहाँ पर ये बिल्कुल साइलेंट खड़ी है। तो मेरी ये एक पॉलिसी है, मेरा एक नियम है, जब भी मैं इंजन करता हूँ तो मैं गुरुद्वारा साहिब के सामने से यहाँ पर बाइक को ले जाता हूँ और यहाँ पर मत्था टेकने के लिए आता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसका इंजन किया है। तो ये हमारा कपाल मोचन का गुरुद्वारा साहिब जी है और यहाँ पर आप ये सरोवर देख सकते हैं। तो हर साल यहाँ पर जो है जो गुरु नानक देव जी का ऐतिहासिक मेला लगता है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर ये मेन हमारा गुरुद्वारा साहिब जी है कपाल मोचन से। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।